गुड मॉर्निंग एवरी वन. टूडे वी आर गोइंग टू डिस्कस चैप्टर टू ऑफ क्लास 12, दैट इज सेक्शुअल रिप्रोडक्शन इन फ्लावरिंग प्लांट्स. एंड वी नो दैट ऑल फ्लावरिंग प्लांट्स शो सेक्शुअल रिप्रोडक्शन. इन दिस चैप्टर लेट अस अंडरस्टैंड द मॉर्फोलॉजी, स्ट्रक्चर एंड प्रोसेसेस ऑफ सेक्शुअल रिप्रोडक्शन इन फ्लावरिंग प्लांट्स, दैट इज इन एंजियोस्पर्म्स. एंड एज वी आर टॉकिंग अबाउट फ्लावरिंग प्लांट्स, लेट्स हैव अ लुक एट द स्ट्रक्चर ऑफ द फ्लावर फर्स्ट. These are petals and sepals, which are called non-essential parts of the flower. It does not mean that they are not essential, but they are not directly involved in reproduction. And the essential parts are pistil and stamen. Pistil consists of stigma, style and ovary, and stamen consists of anther and filament. They are called essential parts because they are directly involved in reproduction. Now we are coming to the next topic. Pre-fertilization, structure and events. Before fertilization, a series of events occur in flower. The story begins with several hormonal and structural changes, which leads to differentiation and further development of floral primordium. What is floral primordium? It is a group of cell or tissue which give rise to flower. And then inflorescence are formed. Inflorescence means modified part of the shoot where flowers are formed. It will bear floral buds. And then flowers. In the flower, the male and female reproductive structure, that is androecium and gynoecium, differentiate and develop. And you know that androecium consists of group of stamen that represent male reproductive organ, and gynoecium represent female reproductive organ. Androecium is the collective term used for all the stamen present in the flower, and gynoecium is the collective term for carpels of a flower. As we are talking about androecium, let's have a look at the structure of the stamen first. There is a long slender stalk called the filament and the bilobed structure called the anther. और ये जो end है जिसे हम बुलाते हैं proximal end, ये जुड़ा होगा thalamus के साथ और we can say the basal part of the flower उसके साथ. If we talk about the anther, then it is bilobed structure. आपको ये दो lobes भी दिखाई दे रहे हैं. सो एंथर इज अ बाइलोब्ड स्ट्रक्चर और हर लोब में आपको दो थीका दिखाई देंगे. इट मीन्स इट इज डायथीकस. ईच लोब हैव टू थीका. इट मीन्स टू कंपार्टमेंट्स इन ईच लोब. और एक लॉन्गिट्यूडनल ग्रूव आपको दिखाई दे रही है जो कि पूरे लेंथ वाइज इसको सेपरेट करती है थीका को. अगर हम देखें टीएस ऑफ एंथर को, देन वी कैन से दैट एंथर इज फोर साइडेड और टेट्रागोनल स्ट्रक्चर कंसिस्टिंग ऑफ फोर माइक्रोस्पोरेंजिया located at the corner, two in each lobe. इसको अगर हम थोड़ा ध्यान से देखें, anther में दो lobe हैं, हर lobe में दो theca हैं. Cells of theca develop to form microsporangium, which further develop to form pollen sac. और इसी pollen sac में pollen grains produce होते हैं. अगर हम बात करें microsporangium के structure की, इसका TS अगर हम देखें, तो आपको दिखाई दे रहा है कि ये circular है outline में. और इसकी जो layers हैं, उसको देखें, it is surrounded by four wall layers, epidermis, endothecium, middle layers and tapetum. Outer wall layers perform the function of protection and help in dehiscence of anther to release the pollen. The innermost wall layer is called tapetum. It nourishes the developing pollen grains, and the cells of tapetum possess dense cytoplasm and generally have more than one nucleus. Can you think of how tapetum cell could become binucleate? अगर हमें मालूम है कि बाई न्यूक्लिएट कंडीशन होनी है, इट मीन्स वहां पर कैरियोकाइनेसिस हुआ होगा लेकिन साइटोकाइनेसिस नहीं हुआ होगा. तो टैपेटम सेल अंडरगोज एंडोमाइटोसिस इन विच न्यूक्लियस डिवाइड्स विद इन द न्यूक्लियर मेम्ब्रेन. मीन्स कैरियोकाइनेसिस हो गया बट साइटोकाइनेसिस नहीं होता और जो कंडीशन है वो मल्टी न्यूक्लिएट हो जाती है. टैपेटल सेल ऑल्सो हैव अ डेंस साइटोप्लाज्म as they are responsible for producing sporopollenin, a protein that forms the pollen wall. So due to high concentration of cell organelles carrying out protein synthesis, the cytoplasm of tapetal cell appears dense. Center mein agar hum dekhen to jo cell hain, these are called sporogenous tissue, and each cell of sporogenous tissue is capable of giving rise to microspore tetrad. Each cell, which means pollen mother cell of sporogenous tissue, is capable of producing new pollen grains. These cells undergo meiotic divisions to form microspore tetrad. As the anther mature and dehydrates, the microspores dissociate from each other and develops into pollen grains.
and the process of formation of microspores from pollen mother cell through meiosis is called microsporogenesis. इसका मतलब हमने ये देखा कि ये जो स्पोरोजीनियस टिश्यू का हर सेल है जो कि पोलन मदर सेल की तरह बिहेव करता है, इसमें मियोसिस होता है और इससे एक टेट्राड प्रोड्यूस होता है, मींस फोर सेल, और हर सेल पोलन ग्रेन के फॉर्मेशन की कैपेसिटी रखता है. अगर हम बात करें पोलन मदर सेल तो वो उसकी जो प्लॉइडी है वो डिप्लॉइड होगी और उसमें मियोसिस के बाद जो टेट्राड फॉर्मेशन होगा उसके हर सेल की प्लॉइडी हैप्लॉइड होगी. Inside each microsporangium, several thousands of microspore or pollen grains are formed that are released with the dehiscence of the anther. आप देख रहे हैं यहाँ पे dehiscence हुआ और जो pollen grains हैं वो सारे air में आ गए हैं और वो फिर pollination के लिए चले जाएंगे. These pollen grains represent the male gametophyte. In the flower, the male reproductive structure that is androecium differentiate and develop. Androecium consists of a group of stamen. Stamen has two parts, that is anther and filament. Anther is bilobed with each lobe having two theca, that is they are dithecous. The bilobed nature of anther is very distinct in TS of anther. If we look at the TS of anther, it is a tetragonal structure consisting of four microsporangia located at the corner, means two microsporangia in each lobe. और हमें पता है क्योंकि दो लोब है, इट मीन्स फोर माइक्रोस्पोरेंजिया इन टोटल. दिस माइक्रोस्पोरेंजिया डेवलप फर्दर एंड बिकम पोलन सैक, एंड इन दीज पोलन सैक फॉर्मेशन ऑफ पोलन ग्रेन्स अकर. लेट्स हैव अ क्विक रिविजन ऑफ स्ट्रक्चर ऑफ माइक्रोस्पोरेंजियम ऑल्सो. इफ यू लुक एट द टीएस ऑफ माइक्रोस्पोरेंजियम, इट इज सराउंडेड बाय फोर वॉल लेयर्स, दैट इज एपिडर्मिस, एंडोथीशियम, मिडल लेयर्स एंड टैपिटम. Outer three layers perform the function of protection and help in dehiscence of anther to release the pollen. Tapetum nourishes the developing pollen grain. In the center, sporogenous tissues are present. As the anther develops, cells of sporogenous tissue behave as pollen mother cell, undergoes meiosis, which result in formation of four microspore or microspore tetrads and then microspores. This process is called microsporogenesis. These microspores dissociate from each other and develop into pollen grains. So these points in our previous video. Now in this video we will discuss about structure of pollen grain. Pollen grains represent the male gametophyte. You might have seen the deposition of yellowish powdery mass on flower. It is actually pollen grain. If we look at the structure of the pollen grain, they are generally spherical, about 25 to 50 micrometers in diameter. It has prominent two-layered wall. Agar hum is diagram mein dekhen, the hard outer layer is called exine and it is made up of sporopollenin. It is one of the most resistant organic material known. It can withstand high temperature, strong acids and alkali. And no enzyme that can degrade sporopollenin is so far known. और ये जो layer है exine, ये sporopollenin से बनी होती है. ये इतनी ज़्यादा resistant होती है कि ये इन सारी चीज़ों को tolerate कर सकती है. It is so hard that they are well preserved as fossils also. This is because of sporopollenin only. Why do you think that exine should be so hard? It should be so hard because it protects pollen grain from severe conditions or harsh environmental conditions. लेकिन आपको ये दिखाई दे रहा है कि यहाँ पर एक germ pore भी है जहां पर sporopollenin absent होती है. So the question arises or strikes in our mind is that what is germ pore and what is its function? We can say that germ pore are apertures in the exine layer of pollen grain where the sporopollenin is absent. And what is its function? It helps in formation of pollen tube and release of male gametes during fertilization. The inner wall of pollen grain is called the intine. ये आपको दिखाई दे रही है जो अंदर layer है, it is called intine. It is thin and continuous layer made up of cellulose and pectin. The cytoplasm of pollen grain is surrounded by a plasma membrane. When the pollen grain is mature, it contains two cells. आपको इस डायग्राम में दिखाई दे रहे हैं कि पोलन ग्रेन में दो सेल हैं. One is vegetative cell and the other one is generative cell. The vegetative cell is bigger,
has food reserve and large irregularly shaped nucleus. The generative cell is small and floats in the cytoplasm of vegetative cell. It is spindle shaped and with dense cytoplasm and a nucleus. The vegetative cell produces an elongated pollen tube and delivers the male gamete to the embryo sac, and generative cell produces two male gametes. In over 60% of angiosperms, pollen grain are shed at two cell stage. In the remaining species, the generative cells divide mitotically to give rise to two male gametes before pollen grains are shed. It means they shed in three cell stage, one and these two. So they shed in three cell stage. We will discuss later how pollen tube is formed and how male gametes reach to their destination. Pollen grains of many species causes severe allergies and bronchial afflictions in some people, leading to chronic respiratory disorders like asthma and bronchitis. और पोलन ग्रेन्स बहुत सारी एलर्जी कॉज करते हैं, जिसके कुछ कॉमन सिम्टम्स हैं नेजल कंजेशन, साइनस प्रेशर दैट इज फेशियल पेन, रनी नोज, कफ, वॉटरी आईज, और कभी कभी इचिंग भी होती है और रैशेज हो जाते हैं स्किन पे, जैसे हमको इस पिक्चर में दिखाई दे रहे हैं. वन पॉइंट टू बी मेंशन हियर इज कि जो पार्थेनियम और कैरेट ग्रास है, आपको ये दिखाई दे रहा है, जो कि इम्पोर्टेड वीट के साथ एज अ कंटामिनेंट इंडिया में आ गया था और यहां पर स्प्रेड हो गया और पोलन एलर्जी का एक बहुत बड़ा कॉज बना है. तो आपको इसको याद रखना है, पार्थेनियम ग्रास और कैरेट ग्रास, जिसको पोलन एलर्जी का एक बहुत बड़ा कॉज माना गया है. बट इन स्पाइट ऑफ कॉजिंग पोलन एलर्जी, पोलन ग्रेन्स आर रिच इन न्यूट्रिएंट्स आल्सो. ये भी इसका एक पॉजिटिव एस्पेक्ट है. सो दे आर यूज्ड एज पोलन टैबलेट्स और सिरप्स, और वी कैन से एज फूड सप्लीमेंट. इट हैज बीन क्लेम्ड दैट दे कैन इंक्रीजेस द परफॉर्मेंस ऑफ एथलीट्स एंड रेस हॉर्सेज आल्सो. एट लास्ट इफ वी टॉक अबाउट द वायबिलिटी ऑफ पोलन ग्रेन, व्हेन वंस दे आर शेड, पोलन ग्रेन हैव टू लैंड ऑन द स्टिग्मा बिफोर दे लूज वायबिलिटी सो दैट फर्टिलाइजेशन कैन अकर. द पीरियड फॉर विच पोलन ग्रेन रिमेन वायबल इज हाईली वेरिएबल एंड डिपेंड्स ऑन टेम्परेचर एंड ह्यूमिडिटी. इन सम सीरियल्स सच एज राइस एंड वीट, पोलन ग्रेन्स लूज वायबिलिटी विद इन 30 मिनट्स ऑफ देयर रिलीज. इन रोजेसी, लेग्यूमिनेसी एंड सोलेनेसी दे रिमेन वायबल फॉर मंथ्स ऑल्सो. अगर हम चाहते हैं कि पोलन ग्रेन को काफी लंबे समय तक, यानी ईयर्स तक वायबल रखना चाहते हैं, तो हम ऐसा कर सकते हैं बाय द हेल्प ऑफ लिक्विड नाइट्रोजन. और हमें पता है कि लिक्विड नाइट्रोजन का टेम्परेचर -196 डिग्री सेल्सियस होता है. इट मीन्स लो टेम्परेचर में हम पोलन ग्रेन को काफी लंबे समय तक प्रिजर्व करके रख सकते हैं और वायबल रख सकते हैं. एंड दीज पोलन कैन बी यूज एज पोलन बैंक, सिमिलर टू सीड बैंक्स विच आर यूज इन क्रॉप ब्रीडिंग प्रोग्राम्स. सो वॉट वी हैव लर्न टूडे इज स्ट्रक्चर ऑफ पोलन ग्रेन, अबाउट टू लेयर्स दैट इज एक्साइन एंड इंटाइन, अबाउट टू सेल्स दैट इज वेजिटेटिव एंड जेनरेटिव सेल्स, अबाउट पोलन एलर्जी एंड देयर सिम्टम्स, एंड पोलन एज अ न्यूट्रिएंट्स, एंड अबाउट वायबिलिटी ऑफ पोलन ग्रेन्स. So it's all that is related to stamen, microsporogenesis and pollen grains. In this part we will discuss about the female reproductive part of a flower, that is gynoecium. And when we talk about gynoecium, the picture which comes to our mind is of pistil, because pistil is the female part of the flower. Gynoecium may consist of a single pistil, that is monocarpellary, or may have more than one pistil, that is multicarpellary. और जैसा कि नाम से ही पता चल रहा है, मोनो मीन्स सिंगल, तो अगर सिंगल पिस्टिल प्रेजेंट होगा देन इट इज कॉल्ड मोनोकार्पलरी, और अगर एक से ज्यादा पिस्टिल प्रेजेंट होगा देन इट इज कॉल्ड मल्टीकार्पलरी. एंड इफ द कंडीशन इज मल्टीकार्पलरी, पिस्टिल मे बी फ्यूज टूगेदर और दे मे बी फ्री. तो हम इसको कैटेगराइज कर सकते हैं मल्टीकार्पलरी कंडीशन को, दे मे बी फ्यूज और दे मे बी फ्री. क्योंकि फ्यूज के लिए हम वर्ड यूज करते हैं सिन, तो हम ये टर्म यूज कर सकते हैं कि इफ पिस्टिल्स आर फ्यूज्ड देन दे आर कॉल्ड सिनकार्पस, एंड इफ दे आर फ्री देन दे आर कॉल्ड एपोकार्पस. एपो मीन्स फ्री. तो हमको यहाँ पे डायग्राम में भी दिखाई दे रहा है, यहाँ पे जो पिस्टिल हैं वो फ्यूज हो गई हैं, हमें दिखाई नहीं दे रही हैं अलग अलग. तो ये जो कंडीशन है ये है सिनकार्पस, और यहाँ पे हम देख रहे हैं कि जो पिस्टिल्स हैं वो सब फ्री हैं अलग अलग, देन दिस कंडीशन इज कॉल्ड एपोकार्पस. If we look at the structure of pistil, then each pistil has mainly three parts, that is stigma, style and ovary.
The stigma serve as a landing platform for pollen grains. The style is the elongated slender part beneath the stigma. The basal part of the pistil is the ovary. Inside the ovary is a ovarian cavity. ये जो आपको दिखाई दे रही है अंदर की जो cavity है this is called ovarian cavity or locule. The placenta is located inside the ovarian cavity or placenta is the point of attachment of ovule to ovary. Arising from the placenta are the megasporangia, commonly called ovules. तो pistil में हमने देखा stigma, style, ovary और अंदर का जो पूरा स्पेस है वो है ओवेरियन कैविटी और लोक्यूल और ये जो है पॉइंट ऑफ अटैचमेंट ऑफ ओव्यूल टू ओवरी इज कॉल्ड प्लेसेंटा और ये आपको दिखाई दे रहा है पूरा ओव्यूल या फिर हम कह सकते हैं मेगा स्पोरेंजियम. कुछ प्लांट्स में ओव्यूल सिंगल भी होता है जैसे कि वीट, पैडी एंड मैंगो और कुछ में ज़्यादा ओव्यूल प्रेजेंट होते हैं लाइक पपाया, वाटरमेलन एंड ऑर्किड. So let's have a look at the structure of microsporangium, that is ovule. If we look at the structure of a typical angiospermic ovule, then it is a small structure attached to the placenta by means of a stalk called funicle. The body of the ovule fuses with funicle in a region called hilum. Thus we can say that hilum represent the junction between the ovule and the funicle. Each ovule has one or more protective envelopes, that is outer integument and inner integuments. Integuments encircle the nucellus except at the tip where a small opening called micropyle is organized. यहाँ पे integument आपको नहीं दिखाई दे रही है, बाकी पूरे में integument है. ये जो part है पूरा ये nucellus है. एक question हमारे दिमाग में आता है कि यहाँ पर जो integument है वो क्यों नहीं है. तो हम देख रहे हैं कि ये जो एंड है ये माइक्रोपाइलर एंड है और यहाँ से पोलन ट्यूब की एंट्री होगी, इसलिए यहाँ पर हमको इंटेग्यूमेंट नहीं दिखाई दे रही है. अपोजिट टू द माइक्रोपाइलर एंड इज द चैलिसल एंड रिप्रेजेंटिंग द बेसल पार्ट ऑफ द ओव्यूल. एनक्लोज्ड विद इन द इंटेग्यूमेंट इज अ मास ऑफ सेल और वी कैन से पैरेन्काइमेटस सेल कॉल्ड द न्यूसिलस. सेल्स ऑफ न्यूसिलस हैव अबंडेंट रिजर्व फूड मटेरियल. कैन यू थिंक व्हाई? It provides nutrition to the embryo till the formation of endosperm occurs. Located in the nucellus is the embryo sac or female gametophyte. आपको ये याद रखना है कि embryo sac को हम female gametophyte बुलाते हैं. Ovule generally has a single embryo sac formed from a megaspore. So the question is how this embryo sac is formed. And for understanding this, let's have a look at the process of megasporogenesis. As we know that genesis means formation, so it is the process of formation of megaspore from megaspore mother cell and this process is megasporogenesis. Iske structure ke liye hum ye dekh rahe hain ki jo micropylar end hai wahan par jo nucellus ke cell hain usme se koi bhi cell differentiate hokar megaspore mother cell ki tarah behave karne lag jayega. और ये जो मेगास्पोर मदर सेल है इट इज अ लार्ज सेल कंटेनिंग डेंस साइटोप्लाज्म एंड अ प्रोमिनेंट न्यूक्लियस. द एमएमसी अंडरगोज मियोटिक डिवीजन और हमें पता है कि मियोटिक डिवीजन से क्या होता है, जो मेगास्पोर मदर सेल है जो डिप्लॉइड है वो हेप्लॉइड कंडीशन में कन्वर्ट हो जाएगा. और मेगास्पोर मदर सेल से पहले दो सेल मियोसिस वन में और फिर चार सेल मियोसिस टू में फॉर्म हो जाएंगे. तो हम देख रहे हैं कि मेगास्पोर मदर सेल में मियोसिस हुआ और वो कन्वर्ट हो गया मेगास्पोर टेट्राड में. इन अ मेजॉरिटी ऑफ फ्लावरिंग प्लांट वन ऑफ द मेगास्पोर इज फंक्शनल वाइल अदर थ्री डीजेनरेट. दिस मेथड ऑफ एम्ब्रियो सैक फॉर्मेशन फ्रॉम अ सिंगल मेगास्पोर इज टर्म्ड एज मोनोस्पोरिक डेवलपमेंट. क्योंकि आपने देखा कि ये जो चार सेल हैं इसमें से सिर्फ एक फंक्शनल होगा और बाकी तीनों डीजेनरेट हो जाएंगे, तो इसे हम बुलाते हैं मोनोस्पोरिक डेवलपमेंट. द न्यूक्लियस ऑफ द फंक्शनल मेगास्पोर डिवाइड्स माइटोटिकली टू फॉर्म टू न्यूक्लियाई विच मूव टू अपोजिट पोल्स फॉर्मिंग द टू न्यूक्लिएट एम्ब्रियो सैक. टू मोर सीक्वेंशियल माइटोटिक डिविजन्स रिजल्ट इन फॉर्मेशन ऑफ फोर न्यूक्लिएट कंडीशन एंड लेटर द एट न्यूक्लिएट स्टेज ऑफ द एम्ब्रियो सैक. These mitotic divisions are strictly free nuclear, that is,
न्यूक्लियर डिविजन्स आर नॉट फॉलोड इमीडिएटली बाय सेल वॉल फॉर्मेशन. आफ्टर द 8th न्यूक्लियर स्टेज सेल वॉल आर लेड डाउन लीडिंग टू ऑर्गेनाइजेशन ऑफ अ टिपिकल फीमेल गैमेटोफाइट और एम्ब्रियो सैक. तो आप देख रहे हैं कि जो हमारा एक फंक्शनल मेगास्पोर बचा था उसमें 3 माइटोटिक डिवीजन हुए. पहले माइटोटिक डिवीजन से 2 सेल बने, दूसरे माइटोटिक डिवीजन से 4 सेल बने और तीसरे माइटोटिक डिवीजन से 8 सेल बने. लेकिन हम देख रहे हैं कि सिर्फ न्यूक्लियस डिवाइड हो रहा है पर सेल वॉल फॉर्मेशन इसमें नहीं हुआ है. 8 न्यूक्लियाई आर सराउंडेड बाय सेल वॉल एंड ऑर्गेनाइज इन टू सेल. तो आपको दिख रहा है कि 3 सेल यहाँ पर अरेंज हो गए हैं और 3 सेल यहाँ पर अरेंज्ड हो गए हैं. तो 6 जो सेल हैं वो तो अपने आप को ऐसा अरेंज कर लेते हैं. एंड द रिमेनिंग 2 न्यूक्लियाई कॉल्ड पोलर न्यूक्लियाई आर सिचुएटेड बिलो द एग अपैरेटस इन द लार्ज सेंट्रल सेल. देर इज अ कैरेक्टरिस्टिक डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ द सेल विद इन द एम्ब्रियो सैक. 3 सेल्स आर ग्रुप्ड टुगेदर एट द माइक्रोपाइलर एंड एंड फॉर्म्स द एग अपैरेटस. द एग अपैरेटस इन टर्न कंसिस्ट ऑफ 2 सिनर्जिड्स एंड 1 एग सेल. The synergids have a special cellular thickening called filiform apparatus which is present at the micropylar end which plays an important role in guiding the pollen tube into the synergids. Means जब यहाँ से pollen tube enter होती है micropylar end से तो filiform apparatus उसको guide करते हैं. 3 cells are at the chalazal end and these are called antipodals. The large central cell has 2 polar nuclei. Thus, a typical angiosperming embryo sac at maturity has 8 nucleate and 7 celled stage. तो हम ऐसा क्यों बोल रहे हैं कि 8 nucleate and 7 celled? क्योंकि अगर हम काउंट करें सेल्स को तो यहाँ पर 3 सेल्स हैं, यहाँ पर 3 सेल्स हैं, 6 प्लस 1 हमारे पास ये लार्ज सेल है तो टोटल हमारे पास हो गए 7 सेल्ड. लेकिन अगर हम न्यूक्लियस को काउंट करें तो हमारे पास 3 प्लस 3 6 यहाँ पर है प्लस 2 ये, तो हमारे पास टोटल 8 न्यूक्लिएट कंडीशन है ये. तो हम कह सकते हैं कि एक टिपिकल एंजियोस्पर्मिक एम्ब्रियो सैक में 8 न्यूक्लियस और 7 सेल्ड स्टेज होती है. अब हम कुछ नीट के क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे जो कि इस टॉपिक से रिलेटेड है. द फर्स्ट क्वेश्चन इज व्हाट इज द फंक्शन ऑफ फिलीफॉर्म अपैरेटस इन एन एंजियोस्पर्मिक एम्ब्रियो सैक. और हमें पता है कि फिलीफॉर्म अपैरेटस पोलन ट्यूब को गाइड करता है. यहाँ पे ऑप्शंस हैं ब्रिंग अबाउट ओपनिंग ऑफ द पोलन ट्यूब, गाइड्स द पोलन ट्यूब इनटू द सिनर्जिड्स, प्रवेंट एंट्री ऑफ मोर देन वन पोलन ट्यूब एंड नन ऑफ दीज. तो हमें पता है कि वो गाइड करता है सो दिस वन इज करेक्ट, गाइड्स द पोलन ट्यूब इनटू अ सिनर्जिड्स. नेक्स्ट क्वेश्चन इज अ टिपिकल एंजियोस्पर्मस ओव्यूल इज अटैच्ड टू द प्लेसेंटा बाय मीन्स ऑफ अ स्टॉक कॉल्ड एक्स. बॉडी ऑफ द ओव्यूल फ्यूजेस विद एक्स इन द रीजन कॉल्ड वाई. और हमको आइडेंटिफाई करना है यहाँ पर कि एक्स क्या है और वाई क्या है. हमें पता है कि जो अटैचमेंट वाली साइट है उसे हम बुलाते हैं फ्यूनिकल, और जहाँ पर बॉडी ऑफ ओव्यूल फ्यूज होता है फ्यूनिकल के साथ उसे हम बुलाते हैं हाइलम. तो अगर हम इन सारे ऑप्शंस को ध्यान से देखें तो जो करेक्ट हमें दिखाई दे रहा है एक्स और वाई वो है फ्यूनिकल और हाइलम. सो दिस वन इज करेक्ट. नेक्स्ट क्वेश्चन इज विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स इज नॉट करेक्ट. फर्स्ट इज पोलन ग्रेन्स आर रिलीज फ्रॉम एंथर एट 2 सेल स्टेज. तो आपने देखा था कि एंजियोस्पर्म में ज़्यादातर जो प्लांट्स होते हैं उनमें पोलन ग्रेन्स 2 सेल स्टेज पे ही रिलीज होते हैं. सेकेंड इज स्पोरोजीनियस सेल डायरेक्टली बिहेव्स एज अ मेगास्पोर मदर सेल. तो हमें यह भी पता है कि स्पोरोजीनियस सेल मेगास्पोर मदर सेल की तरह बिहेव करते हैं, उनमें मियोसिस होता है और फिर पोलन ग्रेन्स का फॉर्मेशन होता है. थर्ड है मेगास्पोर डिवाइड्स ट्वाइस टू फॉर्म एन 8 न्यूक्लियेट एम्ब्रियो सैक. तो आपने ऐसा देखा आज के टॉपिक में कि मेगास्पोर 3 बार डिवाइड होता है तब उसमें 8 न्यूक्लियेट सैक एम्ब्रियो सैक बनता है, जबकि यहाँ पे लिखा हुआ है इट डिवाइड्स ट्वाइस, इट मीन्स इट इज नॉट करेक्ट. फोर्थ है एग एंड सिनर्जिड्स ऑलवेज लाई नियर द माइक्रोपाइलर एंड. तो ये बिल्कुल करेक्ट है, माइक्रोपाइलर एंड पे ये दोनों प्रेजेंट होते हैं, इट मीन्स दिस वन इज नॉट करेक्ट मीन्स करेक्ट. नेक्स्ट क्वेश्चन इज सेलेक्ट द करेक्ट स्टेटमेंट रिगार्डिंग द स्ट्रक्चर ऑफ अ मेच्योर एम्ब्रियो सैक. फर्स्ट वन इज एग अपैरेटस इज सिचुएटेड टुवर्ड्स द चैलिजल एंड, जबकि आपको पता है कि जो एग अपैरेटस है वो माइक्रोपाइलर एंड पे प्रेजेंट होता है. नेक्स्ट है एंटीपोडल सेल आर सिचुएटेड टुवर्ड्स द माइक्रोपाइलर एंड, जबकि आपको पता है कि एंटीपोडल सेल चैलिजल एंड पे प्रेजेंट होते हैं.
Next, a typical angiospermic embryo sac is 7 celled and 8 nucleate at maturity. तो ये बिल्कुल करेक्ट है और आपको इनमें से आइडेंटिफाई करना है. तो हम देख रहे हैं कि ऑप्शन 1, ऑप्शन 2, ऑप्शन 3 और तीनों के तीनों. तो हमारा थर्ड जो है वो करेक्ट है और ये दोनों इनकरेक्ट है. द लास्ट क्वेश्चन इज मैच द कॉलम कॉलम 1 विथ कॉलम 2. और यहाँ पे आपको ऑप्शन सारे दिखाई दे रहे हैं. फर्स्ट है फ्यूनिकल. तो इनमें से हम ऐसा देखते हैं कि जो फ्यूनिकल है वो स्टॉक ऑफ द ओव्यूल है, मीन्स ये इसके साथ करेक्ट मैच है. सेकेंड है हाइलम. और हमें पता है कि हाइलम इज अ रीजन वेयर बॉडी ऑफ ओव्यूल फ्यूजेस विथ फ्यूनिकल, मीन्स ये करेक्ट मैच है. फिर हम देख रहे हैं इंटेग्यूमेंट्स. इंटेग्यूमेंट जो हैं वो 1 और 2 प्रोटेक्टिव लेयर्स हैं ओव्यूल की, तो ये इसके साथ करेक्ट जा रहा है. चैलिजल एंड हम देखते हैं कि वो बेसल पार्ट है ओव्यूल का, सो दिस वन इज करेक्ट. एंड न्यूसिलस जो है वो मास ऑफ पैरेन्काइमेटस सेल है, तो ये भी इसके साथ करेक्ट है. और ये सारे ऑप्शंस हम देख रहे हैं कि ऑप्शन नंबर बी में करेक्ट मैच हो रहे हैं.